भाई पड़ुची पड़ुची तेल 1200 तेल पकड़ कौन डिस्काउंट गोटे कर जगन्नाथ सांग मैंने केमती अच्छा भल अच्छा तो सेमती भल था मु राकेश आपण मानक स्वागत करुँ मोर यूट्यूब चैनल को जार ना हूँ RM ब्लॉग्स वीडियो शेष पर्यंत निहाती देखिए लाइक सब्सक्राइब एवं बेल आइकन को क्लिक करने जमा ही भूलें आज तो देखुं सकाल सकाल एमती वर्षा पगटा है पछपटे मैं देखिपे यहाँ हूँ मो बालकनी भ्यूटा वर्षा तो मॉर्निंग स्टार्ट हो जेहेतु हम ब्लॉगिंग स्टार्ट कर फास्ट मो ब्लॉगिंग आज स्टार्ट कर तो आम मैंने सांग मैंने ट्राए कर गोटे जगह को जाकि बुलिकी आपण मानक किसी भल भल वीडियो देवाई कंटेंट देवाई आपण मान साहाय्य सहयोग निहात दरकार जेहेतु मु फास्ट ट्राए कर ब्लॉगिंग एंड कमेंट सेक्शन निहाती बतेबे कि केमती लगे आपन वीडियो आ कौन कौन बेटर हो पार कौन कौन ट्राए करी न्यू थिंग्स जोटा कि आपको भल लगे देखापी आओ भाई एत बहुत लेट है नहीं बुबुन अभी तोर तो रिकॉर्ड अच्छी लेट कर शिवानी आज जहाँ भी होची पिलाटा पिलाटा आ जगू ही आज सब किसी पॉसिबल हो पारुची जेहेतु आज सकाळू एते वर्षा चली वर्षा तो हूँ बहुत जानीपे आपने कही मुझे बाटर आपको हिंट्स दे जाऊे आपण मैंने गेस करेंगे कि कुआडे जाऊँ तो ये आप गेस करूँ कि आम कौ लाइन में जाऊँ कौ प्लेस को जाऊँ तो देखा कमेंट बॉक्स में कहे कि आम कौ जगह को जाऊँ आप गेस कर कहतु एटा तो जानी थे समस्ते आई थिंक ये जगटा को मुझे भावुची कारण यहाँ हूँ मेन जगह गोटे जगह को आस बहुत भल लगे आमको प्रति वर्ष आम आसा चेष्टा भी करूँ प्रति वर्ष स्कूल टाइम रे आसू यही लाइन में गोटे प्लेस पड़ो आगू तो आप गेस करूँ कौ जगह से आगू आम जाऊँ कौ जगह को जाऊँ से निश्चय कमेंट बॉक्स में जनातु आप गेस करके भाई ना तेल रेट आज के 102 डेली डेली बढ़ुच भाई रेट ना कौन आजिका डेट तेल रेट ही सब अधिक मत लगे आज ट्रप कंट्रोवर्सी आजिका डेट क्रिएट होची तेल समस्त चर्चा तेल रेट कौन करिया भाई तेल तो न पकेले गाड़ी चलबनी आम कौन कंटेंट बनैया कुआडे कौन करवा वीडियो केमती बनैया हम तेल ही सब किछि भाई पड़ुची तेल 1200 तेल पकड़ कौन डिस्काउंट गोटे कर कौ कार्ड देले डिस्काउंट होची क्रेडिट कार्ड डिस्काउंट को क्रेडिट कार्ड को ब्रांड रो एटीएम कार्ड टाई अप अछि तोर टाई अप रहउची क्रेडिट कार्ड वाला सो डिस्काउंट दउछ आ चालू संस्था चालू सेमती आ जाओ भाई को कहया हिसाब रे 9 टका डिस्काउंट हेइ हमर HDFC कार्ड रे तो समस्त को सजेस्ट करछि एटा से पकांत पेट्रोल 8 9 आपन डिस्काउंट होउची आज बोधे खेल हे गेला मते लागुची डिस्काउंट मिल गेला हमको 9 टका पेट्रोल रे भाई नॉट डिस्काउंट देले किछि नाही किनु गवर्नमेंट जो टैक्स भिडुची सेटा हमें एक्चुअली गवर्नमेंट हमर जो हमें भाबु जे भलो रास्ता आइची भलो होइची सब जिंस सब हम टैक्स रे होउची एबे तो गोटे सजेशन दिया होची कि टीकाकरण हेइची माने पेट्रोल रेट बढ़िबो तापर हम केही किछ कथा गवर्नमेंट दउची टीका मागना हां से गवर्नमेंट मागना दउची बोलते एपडू नउची फ्रीडम तेल रु रिफाइंड तेल आ खाइबा तेल आ पकेबा तेल बढ़ुची मोर मन अच्छे बोलते पूर्व आम तेल किना तो 60-70 टका तेल था आई थिंक मु तो मो बाइक रे पकई लास्ट मैंने स्टार्टिंग 65-58 रे पकई आई थिंक तेल मो कथा रही जाता आम सका केमी कौन शिवानी भाभी आज प्लान को लेकिन जेहेतु वर्षा है मत तो फिल है कि नाई आज मत कैंसल करा पड़ो अभी अलरेडी कहीदी कि अभी सेकेंड ऑप्शन किसी चूज कर कि जो आम जाकि जहाँ गोटे करवा एनीथिंग बरुणेई पहाड़ हो ना चंदका पटे हो जो पटे ही आम गोटे प्लान करूँ कि मुझे ना आज मुझे भाभी मैंने कंटेंट करी जहाँ भी हो कारण बहुत दिन अलरेडी तो जहाँ भी आज मतलब करा पड़ो तो मुझे अभी के फोन कर कहली मुझे शिवानी कॉल बैक कली शिवानी कहली मुझे 7:45 या 8 o'clock शिवानी तो कॉल करते से कहला हाँ ठीक है जस्ट मुझे उठिली मुझे रेडी होगापी फोन करी शिवानी की शिवानी स्टार्ट कर शिवानी कौन तो फिल कलु कह माने मुझे फोन कला राकू कहले राकेश कौन करिया ना अभी सब आम रेडी जो पीस पुओ भाई आमर सान भाई सी भी पूरा रेडी मुझे जिते समस्ते रेडी माने मत न गले खराब हो समस्त मन भांगी जीव तेणुक मु तो मन दुनिया को आसचे समस्त सहित खुशी रहा मेन जिनस तेणुक मु भाविली ना जीवी आ घरे समस्ते माने जस्ट घरे नथिले दादा पळैथिले मु डेरी हो बोली काले राकेश एटिके पार्टी करेंगे मु गाड़ी घरे न कही गाड़ी स्टार्ट मारी आसी अधा बाटर घरे फोन कौट
नली मु भुवनेश्वर जाउ एक्चुअली काली मोर छुट्टी काटिबार थिला टिके छुट्टा साइज कर छोटी बढ़िया थिला टिके मु काली एतर गल्ली 5टा 5:45 काम सर सर 5:45 6 o'clock हेगला रात में कहउतली तो से मते कहला कि काली मॉर्निंग रे आसीओ भाई फास्ट हम काटी देबी तो जेतले आज लेट तो फोन करली तापर वर्षा हला बाहर पालिनी तापर छुट्टी काटी की माने सब साइज हे कि आसला बेलू अबिर भी किछ काम थिला तापर सारी के आसला पूरा 10:30 10टा हेगला तापर जाओ टाइमिंग वाइज ठीक हेगला तो सेति बडी कॉल करलु बहुत ही भल लगुच देखिपे चारिकर पहाड़ आम भावुँ कि मुझे ये रही एक्सप्लोर करी आपन को बढ़ियाटा बढ़िया व्यू स्टाइल रही देखिपे आपण मैंने चारिकर जगह पहाड़ ही पहाड़ रही देखिपे आपण मैंने यहीपटे देखु बहुत ही बेस्ट लगुच व्यूजटा देखु बहुत ही अमेजिंग माने बहुत ही बेस्ट लगुच व्यूजटा देखिपे आपण मैंने वाओ लाइक एटा ही एक्चुअली मैं दरकार था ए पीस आउ ए टाइप रो वीडियोस ही मैं दरकार था आम से रही गलु जगह फोटोशूट करने देखिपे अभिषेक कौन कर फोटो उठाई आगू जाऊँ से जिग्नेश आउ ये जस्ट टिके वर्षा पड़ुची वर्षा जस्ट स्लोली होची आउ व्यूजटा बहुत ही बेस्ट लगुच बेस्ट व्यूजटा बहुत ही भल लगुच आप देखिपे वर्षा जस्ट टिके पड़ुची बैक साइड रे देखो जो पहाड़ टाइप रो अच्छी पूरा पहाड़ लगी एरियाटा पूरा पहाड़ ही लगी पूरा सब जगह पहाड़ ही अच्छी तो देखिपे व्यूजटा टोटाल बैक साइड रे ये देखिपे व्यूजटा वर्षा जस्ट टिके स्टार्ट होती जस्ट टिके वर्षा पड़ुची एतिक वर्षा मैनेजेबल किसी असुविधा ना ये वर्षा तो भल लगे एक्चुअली वीडियोस करने बस टिके वर्षा जस्ट टिके बढ़ुची देखिपे देखिपे ये मैंने सब ठिया होती फोटो उठाऊँ बट वर्षा ए जोर टिके पकईला अधिक टिके वर्षा पकड़लानी देखिपे आपण बैक साइड पूरा ग्रीनरी ग्रीन सब बहुत ही अमेजिंग बहुत ही मस्त लगुच अभिषेक केमती लगुच भाई बहुत भल लगुच वर्षा स्टार्ट हो गलानी आम चेष्टा करूँ केमती तुम जिते जल्दी जाकि जगह उपर पहुँचब रहा कौ जगह आप कमेंट जल्दी करूँ कौ जगह आम अच्छु ए जमती अभिषेक कहला सस्पेंस रहा जगह को जहाँ भी कमेंट करूँ एम देखो केम दौड़ दौड़ी देखा वर्षा जोर में पकईलानी बैक साइड देखु सुपर देखिपे वर्षा बहुत जोर स्टार्ट हो मैंने जाऊँ देखुए कर पूरा बहुत जोर ही वर्षा होती वर्षा भी व्यूज बहुत ही बढ़िया लगुच जगहटा एक्चुअली मत फिल हो खरा थे बोधे एतिकी आम एंजॉय कर जी वर्षा एंजॉय करूँ कारण वर्षा होची पुणी रही जाऊँ पुणी होची जोर से हो पुणी छाड़ी जाऊँगी एमती सब आम सागर आज सकाळू एमती होची आम बाहर वर्षा होची बट आसिक कार रे बसला पर वर्षा छाड़ी जाऊँगी सेमती भी आम सह दी थर है तो देखिपे आपण मैंने बहुत ही एबे तो जोर ही वर्षा होची तो फिर भी मत फील होची कि ए जगह पे वर्षाटा ही भल एक्चुअली वर्षा सीजन आसीबा भी ठीक लागिवो मौसा को देखि एपटे बाट जीवो तो मौसा हमर पूरा कैप्टन बनिसंती सेटा मेन रोड मौसा टोपीटा बढ़िया आइची टोपीटा भल होईची टोपीटा बढ़िया आइची मौसा आमे आइजु कटकरू टोपीटा मौसा भल होईची टोपीटा भल होईची हैंडमेड अच्छा छता कोना अच्छा या ऊपर खाली खरारा सब खतरी गला ना ही किछि तो भल लागुच पिंदिले भल लागुच कैप्टन अमेरिका फील होउच हम गान में अजन गांडू मौसा के पूरा मौसा धन्यवाद धन्यवाद गोटे गाई आउटे गाई धरिक जाउची जो दियो धरा जाउ सुन देखी अच्छा कला मौसा देखि देखि झापड़ा देखि भल लागिला झापड़ा मुंडरी धरिकी भागा अरे अरे मौसा सो हेगला ट्रेजेडी हो ठीक है
एते भोकिला सब सकाळ थिला कि गुपचुप आसु आसु आसी पहुँच पहुँच गुपचुप एई लोक को बहुत भोक ए लोक को आपण देखुते बहुत भोक जड़े पार्टी चेंज कर देछि एपटे 3 जण सेपटे जणे अछंती देखि पड़थबे आपण माने हला अभिर सब बेले समथिंग डिफरेंट से सब बेले समस्त अलग से जदि सेपटे कि खाउसन से संग संग चेंज कर दो पार्टी आ ए पिला को देखि पड़थबे सेपटे खाई कहउसन एपटे भाईना मसला केमिति सेपटे दीटा एपटे गोटे से खाउसन देखि पड़थबे आपण माने एमानु कोन आ मु कहिबी झियो पिला भाई सब गुपचुप को एते जोर खाउछ कि रे भोक सकाळ खाई के आसे कथा ना पिला आगे झियो कोन पुओ कोन दी जण भोक लागे पेट समस्तिंगर अच्छा गुपचुप बास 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 की खाइबा अच्छा पोटेटो फुटी आ चालू चालू संस्था चालू फाइनली भाई माने हम पहुंच जाइए से जगार जार ना आपण मैंने समस्त जापे आई थिंक हाँ आज्ञा हाँ भाई मैंने सही देवझर आम आस देवझर पहुँची जाइए देखिपे आपण मैंने व्यूज केते केते बढ़िया लगुच बहुत ही भल लगुच कारण एत दिन घरे रहा जो तुम गोटे बाहर को आस तुम बाहर दुनिया को आमती नेचर जगह को आस तो ऑब्वियसली बहुत ही भल लगे तो आर किसी मु डिस्क्राइब भी करें मत एत खुशी लगुच आते भल लगुच मैंने बहुत ही भल लगुच देखते आप लोक तो आज बहुत ही कम अच्छे आई थिंक आठ आहरी अधिक लोक था समस्त ये फटो नबार व्यस्त आप देखिपे आउ समस्ते ये एंजॉय कर निज निज लोक जो मैंने सब आसुँच देखिपे बट मुझे आपण मानी कंटेंट क्रिएट कर वीडियो बनाऊँगी देखिपे व्यू बहुत ही बढ़िया व्यू आज बहुत कम लोक अच्छा आज बहुत कम लोक ही अच्छा मत जहाँ फिल हो आज भी बहुत लोक हमें मो सांग ये किसी दिन तले आसते से ट्रिप करते कहते बहुत ही भिड़ रहे बट आज जेहेतु एमती क्लाइमेट रही कोविड सकाशे बहुत ही कम लोक आसते देखिपे आ मो सांग मैंने जो मैंने आसते से प्रिपेरेसन कर गाधोवाई सब ड्रेस चेंज कर गाधोवाई जी बोली देखिपे व्यू वर्षा जस्ट टिके स्टार्ट हो छोट छोट टिके पकाउछ वर्षा वर्षा दिने ही मत लगे वर्षा हेले ही जगटार व्यू कुछ अलग लगुच खेलुं देखिपे सब खेल व्यस्त समस्ते फुटबॉल खेलुं समस्ते आनिकी फुटबॉल टाक भली भाविक सब खेलुं बहुत ही बढ़िया व्यूज बहुत ही बढ़िया लगुच व्यूजटा फाइनाली आमर ए जस्ट सरला आम बाहर जावाई एठू तो ये समस्त गाधोले देखिए ट्रेन चेंज चेंज कर अभिषेक करके बहुत ही एंजॉय कलु आम प्लेस को तो बहुत ही भल लगे एक्चुअली ए प्लेस को आसिकी मैंने व्यूजटा बहुत ही भल होती वर्षा होती छाड़ी आम गाधेला बेले वर्षा है पुणी तापर छाड़ीगला पुणी हो वर्षा देखिपे आप बैक साइड मोर आउ जस्ट गाधे बुड़ी बुड़ी बहुत भल भल व्यूज आ बहुत बहुत भल भल फोटोज वीडियो सब आम उठे क्लिक करूँ जोटा कि आपको छाड़ी मो ब्लॉग रे आप देखिपारे से ब्लॉग मोर मु आशा करूँ कि भल लगे मो वीडियोटा जोटा मुझे बनई जो टाइप वीडियो बनई तो देखा जाओ लेट्स होप फॉर द बेस्ट देन जहाँ हम आपण आशीर्वाद भल पाओ सब मत एमती थाउ एति बस चाहूँगी तो भाई मैंने देखिपे आम जस्ट रिटर्न कर वर्षा को रेट रोचे मुझे जस्ट आप देखते क्लाउडटा वाओ माने बहुत ही बेस्ट है बहुत ही बेस्ट है मुझे कहली शिवानी की गाड़ी टी रखापी कारण व्यूजटा एत भल हो आपण मानू न देखे रही पाइलिनी सीरियसली बहुत ही बढ़िया व्यूजटा देखिपे आप बहुत ही बढ़िया जस्ट टिके वर्षा पकाउची खाली भाई मैंने पहुँच आज बहुत ही लेट हो गला एबे जस्ट आसी आम पहुँचुचु सो ए जेहेतु आम लेट्रे बाहरी तो से सेठू सरू सरू माने बुलाबुली गाधुआ गाधुआ सरू सरू समस्त बहुत लेट हो गला एबे टाइम है एक्चुअली 7:30 पाखापाखि हो गलानी तो ए जस्ट सरला मुझे जस्ट आसी रूम रे पहुँचली रूम रे जस्ट एंटर करुँची